बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जाहिद आटो होंडा सर्विस भावलपुर तो। हाँ जी दोस्तों, की हाल है जी? ठीक है दोस्तों, अज तुहानूं असीं दसांगे मोटरसाइकिल दे विच छर दी आवाज़ आ रही होवे ते तुसीं किहड़ी चीज़ चैक करनी चाहिए है। तुहानूं अज दसांगे मुकम्मल कि मोटरसाइकिल दे विच छन दी छर दी आवाज़ आवे ते फाल्ट की हुंदा वा, वो किस वे तो यह फाल्ट बनदा वा, इहदे बारे च अज मुकम्मल तुहानूं दसांगे असीं। दोस्तों मोटरसाइकिल दे विच जदों इंजन आयल लेट चेंज करवाओगे तो इंजन आयल लेट चेंज करवाउण दी वजह तो मोटरसाइकिल की जिहड़ी टाइमिंग चैन आ वो आवाज़ कर जाती है, बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है। ज़्यादा आवाज़ करने की वजह तो टाइमिंग चैन ख़त्म हो जाती है, कमज़ोर हो जाती है, जिहदी वजह तो बहुत सारे शोर आउण लग पैंदा इंजन दे विचों ते कस्टमर बहुत ज़्यादा परेशान हुंदा वा वो मोटरसाइकिल दे इंजन की आवाज़ सुन के। तो वो छर जिहड़ी जां छन दी जिहड़ी आवाज़ आ उहदी वजह तो बहुत सारा कस्टमर परेशान हो जाता वा ते मोबाइल लेट चेंज करवाउंदा, जिहदी वजह तो ये आवाज़ां निकलदियां वा। हुण असीं तुहानूं ये खोल के दिखाउने आ कि ये आवाज़ क्यों आउंदी आ, किस वजह तो आउंदी आ, ते और मोटरसाइकिल की जिहड़ी टाइमिंग चैन च कितनी प्ले आ ये भी तुहानूं दिखाउणा वा। ये असीं गोल प्लेट परली साइड तो असीं खोली आ, हुण इहनूं असीं नीचे तार रहे हैं। ये असीं मैगनेट नूं हल्का लगा लावांगे, तुहानूं दिखाउने आ। ये देखो टाइमिंग चैन दे विच कितनी ज़्यादा प्ले आ, बहुत ही ज़्यादा प्ले है और कस्टमर इंजन की आवाज़ सुन के बहुत ज़्यादा परेशान सी ते और मेरे को पुछ रहा सी कि इसदा इंजन मुकम्मल डाउन होएगा कि की फॉल्ट है तो दसो। हुण असीं ये चैक किया तो ये जिहड़ी टाइमिंग चैन आ बिल्कुल मोटरसाइकिल की खत्म होई पई सी। हुण असीं इहनूं खोल रहे हैं, खोल के तुहानूं दिखाउने आ कि टाइमिंग चैन दे विच की फॉल्ट आ ते किस तरीके नाल खुलेगी और किहड़ी कंपनी की असीं इहदे फिटिंग कर रहे हैं ये भी तुहानूं दसांगे। वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना और नवे दोस्त जिन्हें देख रहे हैं साड़ी वीडियो नूं वो लाजमी सबसक्राइब करन। ठीक है जी दोस्तों, हुण वीडियो की तरफ चलते हैं।